आज हम आंवले का मुरब्बा बनाएंगे। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, आंवला का सिलेक्शन करेंगे जो थोड़े बड़े साइज हो और थोड़े पके भी हो, वैसे आंवला हम लेंगे। अब आंवला को हम प्रिक करेंगे। अंदर तक हमें फॉक से प्रिक करना है, जिससे जब इसे चीनी या गुड़ में बनाएं तो चाशनी अंदर तक चली जाए। ऐसे सारे आंवले को प्रिक करके मैंने चूने के पानी में इसको रात भर भिगो के रखा है। अब इसे अच्छी तरह से धो लेंगे। इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। अब इसका आगे का प्रोसेस करते हैं। हमें स्टील की एक बड़ी कढ़ाई लेनी है। लोहे या एल्युमिनियम की कढ़ाई ना लें, जिसमें कि मुरब्बा बनाते हैं तो ख़राब हो जाता है। इसमें 1 किलो आंवला में 1 किलो चीनी डालें। इसे सिम में रखें और जो प्रिक किए हुए आंवले हैं जिसको मैंने चूने में डाला है उसे डाल दें। इसे धीमी आंच में पलटना है, जिससे कि खुद ब खुद आंवले से पानी निकलेगा और चीनी पिघल तब जाएगी। 15 मिनट के बाद ये पानी छोड़ दिया है। अब आप इसे ढक करके और अच्छे से चीनी को पिघलने दें। चीनी पिघल गई है। अब मीडियम फ्लेम पर इसे तब तक पकाएं जब तक कि ये थोड़ा रंग भी चेंज हो जाएगा और चीनी थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। चाशनी और आंवले का रंग बदल गया है। एक तार की चाशनी बनानी है। चाशनी में आंवले को ठंडे होने तक रखें। ठंडे होने पर हनी की कंसिस्टेंसी हो जाएगी। इसमें 3 से 4 इलायची का पाउडर मिला दें। आधा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर डाल दें। 1/4 चम्मच काला नमक डालें। यदि आप व्रत के लिए बनाना चाह रहे हो तो आप नमक ना डालें। अब इसे मिला लें और ऐसे तो अभी भी आप खा सकते हैं, लेकिन इसको 2-3 घंटे रखिए किसी एयर टाइट कंटेनर में। कोशिश करें कि ग्लास का कंटेनर हो, उसमें आप रखें। उसके बाद आप दूसरे दिन भी खाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। देखिए काफ़ी सॉफ्ट भी हो गया है और रस भी पी लिया है। स्टील की कढ़ाई से निकालकर किसी ग्लास के बाउल में निकाल दें। नमक, इलायची पाउडर और ब्लैक पेपर पाउडर ये ऑप्शनल है। आप चाहें तो सिर्फ चीनी का चाशनी से ही बना करके मुरब्बा कर सकते हैं। ठंडा होने पर इसे ग्लास बाउल में मैंने डाल दिया है। अब आप देखिए इसका जो शुगर सिरप है वो हनी जैसा हो जाना चाहिए। इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही अच्छी बन गई है। गाढ़ा हो गया हो तो गर्म पानी डालकर पतला कर लें। यदि पतला हो गया हो तो थोड़ा सा और पका लें। अब इसे ढक देते हैं। 1 दिन के बाद इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली हो गई है। अब आप इसे ग्लास के कंटेनर में रख लीजिए। तो यह था आंवले का मुरब्बा बनाने का आसान तरीका। आप इसे बनाएं और अपना अनुभव रीनास फूड कॉर्नर में कमेंट करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। आज हम आंवले का मुरब्बा गुड़ में बनाएंगे, जिसे स्टोर करके साल भर खाया जा सकता है। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम बड़े बड़े
और पके हुए आंवले का सिलेक्शन करेंगे, जिससे हम जब मुरब्बा बनाते हैं ये तो बहुत ही अच्छा लगता है और ईज़िली हम इसे प्रिक कर सकते हैं। फॉर्क की हेल्प से हम इसे अंदर तक प्रिक करेंगे तो चीनी या गुड़ ईजिली एब्जॉर्ब हो जाता है। मैंने आंवले लिए हैं, ये 250 ग्राम आंवला है। इसे मैंने प्रिक करके पानी में रखा है। आप चाहें तो चूने के पानी या फिर एलम में रख सकते हैं। इसे मैंने 24 घंटे के लिए पानी में रखा है। अब इसे धो लेंगे। अब नेक्स्ट प्रोसेसिंग करते हैं। एक स्टील की कढ़ाई लेंगे। आप कोशिश करें लोहे की या एल्युमिनियम कढ़ाई ना लें। मैंने पानी लिया है। पानी इतना लेंगे जिससे कि सारे आंवले डूब जाए। मैंने उबलते हुए पानी में आंवले को डाला है। इसको 1 से 1.5 मिनट के लिए रखेंगे, जिससे कि जब पानी फिर से उबल जाए तो इसको निकाल देंगे। पानी बॉईल हो गया है। अब सारे आंवले को हम निकाल लेंगे। मैंने सारे आंवले निकाल लिए हैं पानी से। मैंने उसी कढ़ाई में 250 ग्राम गुड़ लिया है। आप कोई भी गुड़ ले सकते हैं, डार्क कलर वाला या लाइट कलर वाला। उसमें पानी थोड़ा डालें और इसकी चाशनी बनाएं। गुड़ पिघल गया है। अब इसे हम छान लेते हैं। छानने के बाद हम चाशनी बनाएंगे। गुड़ को मैंने छान लिया है। छानने से जो भी इम्प्यूरिटीज़ रहती है वो निकल जाती है। अब गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। 2 से 3 मिनट इसे पकाएंगे। चाशनी थोड़ी गाढ़ी हो गई है। अब इसमें हम आंवला डालेंगे। जब हम आंवला डालते हैं तो चाशनी थोड़ी सी पतली हो जाती है। इसे हम लो फ्लेम पर पकाएंगे। इसे 15 से 20 मिनट के लिए पकाना है। इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। 15 मिनट के बाद ये चाशनी बहुत गाढ़ी हो गई है। अब आप इसे निकाल लें। आंवले को निकालने के बाद आप 1 से 2 मिनट चाशनी को गाढ़ा करें। फिर आंवला को इसमें डाल दें। फिर से आप 2 से 3 मिनट इसे पकाएं, क्योंकि ये चाशनी गाढ़ी हो गई है। अब इसे ज़्यादा ना गाढ़ा करें। गैस ऑफ कर दें। जब चाशनी ठंडी होती है तो थोड़ी और गाढ़ी हो जाती है। एक तार की चाशनी ये बनके तैयार हो गई है। इसे ढक करके ठंडा होने देंगे। ढकने वक्त थोड़ी सी जगह छोड़ दें। ठंडा होने पर इसे आप किसी ग्लास के बाउल में निकाल लें। इसे ढक देंगे। 3 दिन के बाद ये बहुत ही अच्छा हो गया है और सारा गुड़ इसमें एब्जॉर्ब कर लिया है। तो ये था आंवले का मुरब्बा बनाने का आसान तरीका, जिसे मैंने गुड़ में बनाया है। आप इसे बनाएं और अपना अनुभव रीनास फूड कॉर्नर में कमेंट करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।
आज हम आंवला और बीटरूट का माउथ फ्रेशनर बनाएंगे। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। मैंने 1 किलो आंवला लिया है। ग्रेट हम बड़े वाले साइड से करेंगे। छोटे वाले साइड से हम जब करते हैं तो बहुत ही मेहनत लगता है। आप बड़े वाले साइड से ग्रेट करें। देखिए ऐसे ग्रेट करेंगे और हमें केयरफुली करना है। बीज को हम फेंक देंगे। उसी तरह हम बीटरूट को ग्रेट करेंगे। 1 किलो आंवला में आप 1 किलो बीटरूट भी डाल सकते हैं या फिर आधा किलो डाल सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। सिर्फ कलर लाने के लिए करना है तो कम डालें बीटरूट। मैंने 750 ग्राम बीटरूट लिया है। अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें आप चीनी डालें। आप इसमें 1 किलो चीनी डालें तब भी बहुत ही अच्छा बनेगा। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। इसको आप मिला लें। मैंने मिला लिया है। अब इसे धूप में रखें। ये धूप की इंटेंसिटी पर डिपेंड करता है कि कितने दिनों में ये सूखेगा। ऐसे जनरली अच्छी धूप रहे तो 3 दिन में सूख जाता है। और जब हम इसको दोनों को मिलाते हैं तो इसमें पानी छोड़ देता है। इसे किसी जाली से ढक करके धूप में सुखाएं और इसे बीच बीच में पलटते भी जाएं। इसको किसी बड़े बर्तन में आप मिलाएं। 2 दिन के धूप के बाद ये बहुत हद तक सूख गया है। जल्दी सूखने के लिए आप इसे 2-3 बर्तन में निकाल लें। देखिए ये सूख गया है। हल्का गीला रहता है तो यदि आपको नमकीन बनाना है तो उसमें थोड़ा सा नमक डाल दें। 1/2 टेबल स्पून काला नमक लिया है। 1/4 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर डाला है। 1/2 टीस्पून मैंने जीरा पाउडर डाला है। चटपटा बनाने के लिए आप रोस्टेड अजवाइन
पाउडर डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डाल लें, सबको मिला दें। फिर से आप इसे धूप में रखें। नमकीन वाला चटपटा माउथ फ्रेशनर बनके तैयार हो गया है। मीठा वाला भी बनके तैयार हो गया है। सभी को आप एयर टाइट कंटेनर में रखें। आप इसे 1 साल तक खा सकते हैं। यदि आप इसका लड्डू बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा पाट लें और इसे दबा दबा करके गोल सा बना लें। ये इसका लड्डू बनके तैयार हो गया है। बच्चों को इसे खिलाएं और बच्चे टॉफ़ी चॉकलेट खाना बंद कर देंगे। बहुत ही टेस्टी बना है। तो यह था आंवला और बीटरूट का माउथ फ्रेशनर बनाने का आसान तरीका, और इसे साल भर खाएं। आप इसे बनाएं और अपना अनुभव रीनास फूड कॉर्नर में कमेंट करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। आज हम आंवला का गटागट बनाएंगे। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए आंवला लेंगे और कोशिश करें दाग वाला आंवला ना हो। आधा किलो आंवला को आधा कप पानी डालकर 1 सीटी लगा देंगे। आंवले को बॉईल करने के बाद जो पानी बचा है उसे आप फेंके ना, चीनी डाल के शरबत के रूप में पी सकते हैं। ठंडा होने पर उबले आंवले का हम बीज निकाल लेंगे। इसका बीज आसानी से निकाला जा सकता है। देखिए मैंने निकाल लिया है। बिना पानी डाले आंवले का पेस्ट बना लेंगे। इस पेस्ट को नॉन स्टिक पैन में डाल दें। यदि आपके पास नॉन स्टिक पैन ना हो तो मोटी तली का कढ़ाई यूज़ करें। कोई टुकड़ा रह जाता है तो चम्मच से उसे दबा देंगे। आंवला का मॉइस्चर थोड़ा सूख जाता है। इसे लगातार चलाते रहें। बिना तेल या घी डाले इसको 2 मिनट के लिए लो या मीडियम फ्लेम पर भूनें। 2 मिनट के बाद गुड़ को ग्रेट कर लें या चाकू से कट करके डाल दें। आधा किलो आंवला मैंने लिया है, उसमें 300 से 400 ग्राम गुड़ डालें। यदि आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो बराबर मात्रा में गुड़ डाल सकते हैं। हीट से गुड़ मेल्ट हो जाएगा। जब हम गुड़ मिलाते हैं तो थोड़ा सा पानी छोड़ देता है। इसे लो या मीडियम फ्लेम पर पकाएं, हाई फ्लेम पर कभी ना पकाएं। देखिए गुड़ मेल्ट हो गया है। इसमें घी या तेल कुछ ना मिलाएं। इससे आंवला में अलग टाइप का स्मेल आ जाता है और आंवला खराब हो जाता है। 1 टेबल स्पून इसमें ग्रेटेड फ्रेश अदरक डाल दें। आप सोंठ का पाउडर डाल सकते हैं। इसे लगातार चलाते रहें और इसको भूनेंगे। 7 से 8 मिनट में ये सूख जाता है। जब गाढ़ा हो जाए तो हम मसाले डालेंगे। 1 चम्मच काला नमक, 1 चम्मच सादा नमक, इसकी जगह पे आप सेंधा नमक यूज कर सकते हैं उपवास के लिए। आधा चम्मच हींग, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। 1 चम्मच भुना अजवाइन पाउडर, 1 चम्मच भुना जीरा पाउडर, 1 चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, 1/4 चम्मच वाइट पेपर पाउडर, 1 चम्मच सौंफ पाउडर, स्वादानुसार लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला। मसाला डालने वक्त गैस ऑफ कर दें, मिलाने वक्त गैस ऑन कर दें। स्वादानुसार आप अमचूर पाउडर डालें। इसे तब तक भूनें जब तक कि तल्ली ना छोड़ दे, जैसे हम हलवा बनाते हैं। अब इसमें लास्ट में 1 टेबल स्पून लेमन जूस डालें। आधा मिनट के लिए भूनें। यदि आपको नींबू नहीं डालना है तो अमचूर पाउडर ज़्यादा क्वांटिटी में डाल दें। अब इसे किसी बर्तन में निकाल लें। इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा हो गया है। जब हम फिंगर से इसे टच करते हैं तो हाथ में नहीं चिपकता है। अब हम इसका गोली बनाएंगे। इच्छानुसार आप गोली का साइज ले सकते हैं। थोड़ा सा पाट लेंगे और हथेली पर गोल करेंगे। चीनी में इसे रोल कर लें। पाउडर चीनी आप हथेली पे रख लें। थोड़ा सा पार्ट ले करके इसका गोली बनाएं। गोली जब बन जाए तो इसको पाउडर चीनी पर एक बार फिर से रोल कर लें। किसी एयर टाइट कंटेनर में इसे रखें। आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं और साल भर चल सकता है। ऐसे ही सारे बना लें। सर्दियों के मौसम में सिर्फ आंवला मिलता है, इसलिए इसका अचार, मुरब्बा, कैंडी, माउथ फ्रेशनर, जूस बना के रख लेते हैं। आप भी थोड़ा सा बना लें।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। आज हम 3 तरह की आंवला की कैंडी बनाएंगे। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने 1 किलो आंवला लिया है। उसे धो करके फ्रीज़र में मैंने 10 दिनों के लिए रखा है। अब इसे नॉर्मल करेंगे। अच्छे क्वालिटी का पॉलीथीन यूज़ कर लें या फिर आप डिब्बे में रख सकते हैं। तब थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा और आसानी से इसका फाक निकाला जा सकता है। आंवला का फाक हम स्टीम करके भी निकाल सकते हैं। आंवला में विटामिन सी काफ़ी ज़्यादा होता है। ये वाटर सॉल्युबल विटामिन है और जब इसे स्टीम करते हैं तो विटामिन सी कुछ मात्रा में निकल जाता है। इसलिए कोशिश करें कि आप फ्रीजर का स्टेप फॉलो करें। जब आंवला डिफ्रॉस्ट हो जाए तो इसका फाक निकाल लेंगे। मैंने फाक निकाल लिया है, लेकिन आपको दिखाती हूँ इसको कैसे निकालते हैं। सबसे पहले इसका छिलका उतार देंगे, क्योंकि आंवला के ऊपरी परत पर सारे दाग होते हैं। जब हम इसकी कैंडी बनाते हैं तो वाइट कलर का कैंडी बन जाता है। इसको हल्के हाथों से प्रेस करेंगे और इससे हम फाक निकाल लेंगे। इसे आप हाथों से निकाल सकते हैं या फिर चाकू की मदद से आप निकाल लें। एक आंवला से 6 फाक आसानी से निकाला जा सकता है। देखिए मैंने इसे निकाल लिया है। जब हम छिलका निकाल देते हैं तो आंवला का फाक वाइट हो जाता है। इस साइड वाला छिलका निकाल के बना रखा है और इधर वाला बिना छिलका वाला है। जब आंवला कैंडी बनता है तो वाइट कलर का बनता है। कोई भी मेथड से बना सकते हैं। 1 किलो आंवला में 1 किलो चीनी डालें, उसे मिला लें। 3 दिनों के लिए इसे धूप में रखें। आंवले के स्लाइस करने के वक्त थोड़ा सा आंवला का जूस निकल जाता है। आप इसे प्रिजर्व करके रखें, आगे यूज़ करेंगे। ढक कर उसे धूप में रखें। 1 दिन के बाद आंवले से थोड़ा रस निकल गया है। आंवला को धूप में रखे हुए 3 दिन हो गया है। अब इसे हम छान लेंगे। इसे जब हम छलनी से छानते हैं तो इसका जो रस है उसे फेंके ना। आप किसी बॉटल में स्टोर करके आंवला का शरबत के रूप में इसे पी सकते हैं। जब सारा रस निकल जाए तब इसे 2 भाग में बांट लेंगे। एक भाग को हम किसी प्लेट में डाल करके सुखा लेंगे। चीनी वाला कैंडी बनके तैयार हो गया है। अब आप इसमें 1.5 चम्मच पिसी हुई चीनी डाल दें और मिला दें। मार्केट जैसा कैंडी बनके तैयार हो गया है। दूसरे भाग को हम चटपटा बनाएंगे। उसके लिए स्वादानुसार नमक डाल देंगे। 1 चम्मच भुना हुआ अजवाइन पाउडर डाल देंगे। स्वादानुसार लाल मिर्च पाउडर डाल दें। 1/4 टीस्पून इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाल दें। 1 चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर डाल दें। स्वादानुसार आप आमचूर का पाउडर डाल सकते हैं। 1 चम्मच काला नमक डाल दें। 1 चम्मच चाट मसाला डाल दें। सबको मिला दें। इसको किसी प्लेट में फैला दें और धूप में सुखा लें। चटपटा आंवला कैंडी बनके तैयार हो गया है। आप किसी एयर टाइट कंटेनर में भर कर रख लें। यदि आपको चीनी वाला कैंडी नहीं बनाना हो तो आप गुड़ वाला कैंडी बना सकते हैं। 1 कप मैंने आंवला लिया है, उसमें 1 कप गुड़ कटा हुआ डाल दें और मिला दें। आंवला स्लाइस करने वक्त जो पानी बचा है आप उसको भी डाल सकते हैं। अब इसे ढक करके 3 दिनों के लिए धूप में रखें। 1 दिन के बाद इसमें थोड़ा रस आ गया है। 3 दिनों के बाद इसमें रस काफ़ी ज़्यादा निकला है। अब इसे छान लेंगे। छानने के बाद जो रस इकट्ठा हो उसे आप बॉटल में प्रिजर्व करके रखें। उसे आंवले के शरबत जैसा यूज़ कर सकते हैं। आंवले को आप किसी प्लेट में भी डाल सकते हैं या पेपर प्लेट में डाल दें। इसे सुखा लें। गुड़ वाला आंवला का कैंडी बनके तैयार हो गया है। किसी एयर टाइट कंटेनर में रख लें। किसी तरह का भी कैंडी हम बनाते हैं तो 1 दिन के लिए ही आप धूप में रखें, नहीं तो काला हो जाता है। 2 तरह का आंवला का रेसिपी बनाएंगे, अचार और बड़ी।
आइए बनाना शुरू करते हैं। बिना दाग वाला आंवला का सिलेक्शन करेंगे। आंवला को बॉईल कर लेंगे। उबालने के बाद जो पानी बचा है उसे फेंके ना, उसमें चीनी या गुड़ मिला करके शरबत के रूप में पी सकते हैं। ठंडा होने पर इसका बीज आसानी से निकाला जा सकता है। अब इस पल्प को पीस लेंगे। बिना पानी डाले इसका पेस्ट बना लेंगे। इस पेस्ट का 2 भाग कर लेंगे, एक भाग से बड़ी बनाएंगे। इसमें मसाले डाल देंगे, जिसमें मैंने अजवाइन, हींग और गोल मिर्च लिया है, स्वाद अनुसार काला नमक, सबको मिला लेंगे। अब इसको किसी प्लास्टिक पर बड़ी जैसा बना लेंगे। थोड़ा सा पाट लेंगे, उंगलियों से इसे दबाएंगे। एक बात का ध्यान रखें, इसमें तेल या घी न लगाएं। यदि आपके घर में धूप कम आती हो, थोड़ा सा इसे चपटा कर ले। 2 दिन में ये सूख जाता है। बहुत ही जल्दी बनने वाला बड़ी बनके तैयार हो गया है। इसी कंटेनर में आप इसे स्टोर कर लें और इसे साल भर खाया जा सकता है। आंवला का दूसरे भाग में 1 चम्मच हल्दी डालें, 1 चम्मच धनिया, स्वादानुसार नमक, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, 1/4 ब्लैक पेपर पाउडर। सरसों तेल को गरम करके ठंडा कर लें, उसको डाल दें। स्वादानुसार लाल मिर्च पाउडर, मैंने काश्मीरी लाल मिर्च लिया है, सबको मिला लेंगे। किसी बॉटल में भर लेंगे। 2-3 दिनों के लिए इसे धूप में रखें। आंवला का अचार बनके तैयार हो गया है। इसे साल भर रखा जा सकता है। आज हम मिक्स वेज अचार बनाएंगे, जिसे हम सर्दियों में बनाते हैं। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। एक कढ़ाई में मैंने 1.5 लीटर पानी उबलने के लिए रखा है। उसमें लंबा कटा हुआ एक गाजर डाल देंगे। हाई फ्लेम पर इसको 1.5 से 2 मिनट रखेंगे, फिर इसे निकाल लेंगे। उसी पानी में हम कटा हुआ गोभी डाल देंगे। गोभी को हम उबलते पानी में 2 से 3 मिनट के लिए रखेंगे। इसे निकाल देंगे। कोशिश करें बीज वाला सेम लें और रेशा निकाल करके उसे कट कर लें। उसी पानी में हम सेम को डाल देंगे। इसे ढक करके 3 से 4 मिनट के लिए पकाएंगे। पानी में रखने से सेम का कलर चेंज हो जाता है। अब इसे निकाल लेंगे। इस पानी को आप फेंकें ना, ये वेजिटेबल स्टॉक में यूज़ कर सकते हैं। सब सब्जियों को छलनी में सूखने के लिए रखें। ब्लांच किया हुआ गाजर और गोभी किसी बाउल में निकाल लें। इसमें फ्रेश मटर 2/3 कप डाल दें। आप कोई भी मनपसंद सब्जी इसमें डाल सकते हैं, जैसे शलजम। अब इसमें उबला हुआ सेम डाल देंगे। 2 उबले हुए आलू को बड़े बड़े कट कर लें, उसको मिला दें। 2 इंच अदरक को लंबा कट करके इसमें डाल दें। स्वादानुसार इसमें आप हरी मिर्च डाल दें। मैंने 2 साबुत हरी मिर्च लिया है और 2 हरी मिर्च को छोटे छोटे कट करके डाला है। स्वादानुसार नमक डाल दें। 2.5 टेबल स्पून इसमें पिसी हुई राई डाल दें। आप चाहें तो इसमें पिसी हुई हल्दी और लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। 3 टेबल स्पून इसमें कच्चा सरसों तेल डाल दें। सभी को अच्छी तरह से मिला लें। ये अचार बनके तैयार हो गया है। इसे 1 से 2 घंटे के लिए धूप में रखें, ढककर। इसे फ्रिज में रखकर 6 से 7 दिन तक खा सकते हैं। पिसी हुई राई जब हम डालते हैं तो उससे थोड़ा सा खट्टापन आ जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। यदि आपको ये खट्टापन पसंद ना हो, 2-3 दिनों में ही इसे ख़त्म कर ले। आज हम ओल का अचार बनाएंगे, जिसे सूरन भी कहते हैं या जिमीकंद भी कहते हैं। ओल एक सुपर फूड है, काफ़ी हेल्दी भी है। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हाथों में तेल लगा लेंगे, या ग्लव्स लगाएं या फिर पॉलीथीन लगा लें। ओल को छीलकर हम बड़े बड़े टुकड़े में कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे ग्रेट कर सकते हैं। मैंने 1 कप ओल लिया है। पानी का 1 ड्रॉप भी नहीं होना चाहिए।
हाफ कप अदरक लेंगे, हाफ कप गार्लिक लेंगे। आप हल्दी के पाउडर के बदले फ्रेश हल्दी लें। 1/4 कप मैंने फ्रेश हल्दी लिया है। स्वादानुसार नमक डाल दें। मैंने 1.5 टेबल स्पून नमक लिया है। ओल का जब हम अचार बनाते हैं तो उसमें कुछ खट्टा डालते हैं, उसके लिए मैंने आधा कप नींबू का रस लिया है। उसकी जगह पे आप आमचूर पाउडर ले सकते हैं, इमली ले सकते हैं, या फिर आपके पास आम का अचार हो वो भी डाल सकते हैं। आप विनेगर भी डाल सकते हैं। आप स्वादानुसार इसमें हरी मिर्च डाल दें। जितना भाग अदरक होता है उसी के बराबर हमें मिर्च डालना होता है। सभी को आप ग्रेट करके भी बना सकते हैं अचार, लेकिन आप मिक्सी में इसे दरदरा पीस लें। दरदरा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। स्वादानुसार मिर्च डाल लें। 1 चम्मच रोस्टेड अजवाइन मंगरेल डाल दें। कलरफुल करने के लिए आप काश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अब आप इसे मिला लें। इसमें 3 टेबल स्पून सरसों तेल डाल दें। किसी बॉटल में भरकर आप 10 से 15 दिन के लिए धूप में रखें। अभी आप इसका नमक टेस्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि कच्चा ओल इचिंग करता है। 15 दिन के बाद ओल का अचार बनके तैयार हो गया है। तो यह था ओल का अचार बनाने का आसान तरीका। आप इसे बनाएं और अपना अनुभव रीनास फूड कॉर्नर में कमेंट करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। आज हम नींबू का खट्टा मीठा अचार बनाएंगे। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने 3 बड़े बड़े नींबू लिए हैं और बिना दाग वाले लें। नींबू को छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लें जिससे आसानी से बीज निकाला जा सकता है। इसका हमें दरदरा पेस्ट बनाना है। आधी कटोरी चीनी डालें। 1 चम्मच रोस्टेड अजवाइन डालें। 1/4 टेबल स्पून ब्लैक पेपर पाउडर डालें। स्वादानुसार लाल मिर्च पाउडर डालें। स्वादानुसार नमक डालें। 1/4 टीस्पून ब्लैक सॉल्ट डालें। 1 चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डालें। 1 चुटकी हींग डालें, ये ऑप्शनल है। इसका दरदरा पेस्ट बना लें। पीसने के बाद किसी साफ बॉटल में इसे धूप में रखें। 4 से 5 दिनों के बाद नींबू के छिलके का कड़वापन चला जाता है। खट्टा मीठा नींबू का अचार बनके तैयार हो गया है। ये मेरा लास्ट ईयर का अचार है। ये अचार ख़राब नहीं होता है, आप भी इसे बनाइए। तो यह था खट्टा मीठा छिलके वाला नींबू का अचार बनाने का आसान तरीका। आप इसे बनाएं और अपना अनुभव रीनास फूड कॉर्नर में कमेंट करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। आज ठंड वाली गोली बनाएंगे जिसे अदरक और कच्ची हल्दी से बनाएंगे, जो हमें कोल्डन कफ से बचाता है। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने अदरक को अच्छी तरह से धोकर छील लिया है। आप इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। बड़े बड़े टुकड़े में इसे कट कर लें। बिना पानी डाले इसे पीस लें। मिक्सी को ऑन ऑफ करके पीसें या फिर पल्स मोड में पीस लें। थोड़ा दरदरा ही पीसें। आप सिर्फ अदरक का भी बना सकते हैं। मैं इसमें कच्ची हल्दी भी डालूंगी। कच्ची हल्दी को अच्छी तरह से धो लें, उसे ग्रेट कर लें या फिर मिक्सी में टुकड़े कट करके पीस लें। इसे भूनने के लिए नॉन स्टिक पैन लें, उसमें 1.5 से 2 टेबल स्पून घी डालें। घी को मेल्ट कर लें। अब इसमें अदरक का पेस्ट डाल दें। आधे मिनट के लिए इसे भूनें। इस स्टेज में पिसी हुई हल्दी डाल दें।
लो फ्लेम पर दोनों को भूनें 4 से 5 मिनट के लिए। जब थोड़ा भून जाए तो इसमें स्वादानुसार गुड़ डाल दें। जब हम गुड़ डालते हैं तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। इसके लिए गुड़ को छोटे छोटे टुकड़े में करके डालें, हीट से मेल्ट हो जाएगा। गुड़ की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लें। अच्छी तरह से इसे मिला करके अदरक और कच्ची हल्दी को भूनें। इसे लगातार चलाते रहें। आधा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर इसमें डाल दें। अच्छी तरह से इसे मिला लें। जब ये भून जाता है तो पेंदी छोड़ देता है। इसमें 2 मुलेठी इसे कट करके डालें और 1 टेबल स्पून सौंफ, 3-4 पीपल, आप अजवाइन भी डाल सकते हैं। और चटपटा करने के लिए इसमें भुना जीरा पाउडर, अमचूर और काला नमक डाल सकते हैं। यदि आपको तीखा पसंद हो तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। इन मसाले को अच्छी तरह से मिला लें। थोड़ा सा पाट लें, ठंडा करें, गोली बना करके चेक कर लें। गोली बन रहा है, इसे किसी प्लेट में निकाल लें, थोड़ा ठंडा कर लें। छोटी छोटी गोलियां इसकी बना लें, कुछ इस तरह से। ऐसे ही सारे बना लें। कुछ बड़े टुकड़े अदरक और कच्ची हल्दी के हैं, आप इसे दोबारा पीस करके भी बना सकते हैं। इसका लड्डू बना लें, बहुत ही टेस्टी लगता है, बड़े बड़े टुकड़े का। अब इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। जब कोल्ड एंड कफ हो, 1 गोली लें और पानी उसके बाद ना पिएं। 10 मिनट तक के लिए पानी ना पिएं। सर्दी जुकाम में बहुत ही राहत करता है। आप भी एक बार बना लें। एयर टाइट कंटेनर में इसे रख लें। साल भर इसे खाया जा सकता है यदि आप फ्रिज में रखते हैं तो ये था अदरक और कच्ची हल्दी की गोली बनाने का आसान तरीका। आप इसे बनाएं और अपना अनुभव रीनाज़ फूड कॉर्नर में कमेंट करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। आज के इस वीडियो में यूज़फुल पाउडर बनाएंगे। प्याज का पाउडर, टमाटर का पाउडर, लहसुन का पाउडर और अदरक का पाउडर। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। अदरक को धोकर छीलकर लंबे लंबे टुकड़े में कट कर लें। फिर चॉपर में इसे बारीक कट कर लिया है। आप चाहे तो इसे ग्रेट कर सकते हैं। एक प्लास्टिक पर इसे फैला दें और धूप में सुखा लें। उसी तरह प्याज को छील करके धो लें और लंबा लंबा कट कर लें। हल्के हाथों से प्याज को थोड़ा अलग करें और इसे प्लास्टिक पर फैला लें और धूप में सुखा लें। टमाटर का पाउडर बनाने के लिए पके टमाटर लें पर गले टमाटर ना लें। इसे धोकर लंबा लंबा कट कर लें, बीज अलग कर लें और प्लास्टिक पे फैलाकर धूप में सुखा लें। लहसुन को छील लें और इसे चॉपर में कट कर लें। प्लास्टिक पर रखकर इसे धूप में सुखा लें। देखिए अदरक सूख गया है। अब इसका पाउडर बना लेंगे। ये सोठ बन के तैयार हो गया। इसी कंटेनर में रख लें। प्लास्टिक से मैंने सूखे हुए प्याज को बाउल में रख लिया है। अब इसे पाउडर बनाएंगे और किसी कंटेनर में आप रख सकते हैं। टमाटर को भी मैंने बाउल में निकाल लिया है। ये अच्छी तरह से सूख गया है। अब इसका पाउडर बना लेंगे, कंटेनर में रख लें। लहसुन भी सूख गया है। इसे पीस लेंगे और किसी कंटेनर में रख लें। टमाटर, लहसुन, अदरक और प्याज को मैंने प्लास्टिक पर फैलाया है। ऐसे हम जब फैलाते हैं तो ईजिली इसे निकाला जा सकता है और जब प्लेट में सुखाते हैं तो उसे निकालना मुश्किल होता है। आज लाल मिर्च का भरमा अचार बनाएंगे। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले इसका मसाला तैयार करेंगे। मसाले को ड्राई रोस्ट करना है। 1/2 टेबल स्पून अजवाइन मंगरेल, 1/2 टेबल स्पून जीरा, 1/2 टेबल स्पून मेथी पाउडर, 1/2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1/2 टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर,
हाफ टेबल स्पून सौंफ पाउडर। सबको भून लेंगे जिससे इसकी नमी दूर हो जाए। आप चाहें तो सभी मसाले को साबुत ले सकते हैं। मीडियम फ्लेम पर इसे 1.5 से 2 मिनट भूनें। सोंधी सोंधी खुशबू आने लगी है। गैस ऑफ कर देंगे, ठंडा होने देंगे। आधा चम्मच काला नमक, 1 टेबल स्पून नमक दरदरा पीस लिया है, 2 चुटकी हींग, 1 टेबल स्पून राई पाउडर, 1 टेबल स्पून अमचूर, आधा चम्मच हल्दी। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। 3/4 कप मैंने सरसों तेल को गर्म किया है। ठंडा होने पर इसमें 2 चम्मच तेल डाल देंगे और मिला देंगे। लाल मिर्च को अच्छी तरह से धो करके 1 से 1.5 घंटे के लिए इसमें धूप में रखें। अब मिर्च को बीच से कट करेंगे, पीछे का भाग जुड़ा होना चाहिए। ऐसे ही सारे मिर्च को कट कर लेंगे। सभी मिर्च का बीज निकाल लेंगे। आप चाहें तो इस बीज को मसाले में मिक्स कर सकते हैं। इस मसाले में आधा टेबल स्पून नींबू का रस डाल देंगे। यदि तीखा आपको ज़्यादा पसंद है, थोड़ी सी लाल मिर्च एक्स्ट्रा ऐड कर लें। आपको अमचूर पाउडर अच्छा ना लगता हो तो इसमें नींबू का रस ज़्यादा डाल दें। अब इसे मिक्स कर लेंगे। सबसे पहले मिर्च को फैला लें। ये मसाले को मिर्च में भरेंगे, उसमें दबा दबा करके मसाले भरें। एक्स्ट्रा मसाला हो तो उसे निकाल लें। इसी तरह से सारे मिर्च में मसाले भर लें। देखिए मैंने भर लिया है। एक एक करके मिर्च को तेल में डुबो करके रखेंगे। ऐसे ही सारे कर लेंगे। यदि मिर्च काफ़ी बड़ा है तो तेल को किसी बाउल में निकाल लें और तब भरवा मिर्च को इसमें डुबोएं। इसको बोतल में भर लें। यदि तेल आपका बच जाए तो बोतल में डाल दें। इसको आप अभी भी खा सकते हैं। ये मिर्च साल भर चलता है। 3-4 दिनों के लिए इसे धूप में रखें। हाथों से आप इसे ना छुएं। यदि मसाला आपका बच गया हो तो बोतल में डाल दें या फिर कोई अचारी सब्जी बना लें। सर्दियों के मौसम में ही हम लाल मिर्च का अचार बनाते हैं। आप भी थोड़ा सा बना लें।